दोस्तों आइए हम ये स्लाइम बनाते हैं। कैसे बनाते हैं देखते हैं। पहले हम फेविकॉल ले लेंगे, इसके बाद स्लाइम एक्टिवेटर ले लेंगे, 3-4 बूंद डाल दीजिए, इसके बाद इसको अच्छी तरह मिला लीजिए। अब हमारा स्लाइम बनके रेडी हो गया है। देखिए कैसा मिल गया है ये। इसको हम खेलेंगे। कैसे खेलेंगे चलिए हम मिलके खेलेंगे। हाथ में चिपक रहा है, इसको हम कैसे चिपकना बंद हो जाएगा। देखो कैसा ये स्लाइम हो गया। अच्छी तरह मिला लेंगे और खेलेंगे, खूब खेलेंगे इसके अंदर। देखो जो हाथ से चिपक रहा था वो भी चिपकना बंद हो गया। बहुत अच्छा लग रहा है ना। चलो मिलके खेलते हैं इसको। देखो कैसा बहुत अच्छा लग रहा है ना। इस तरह की वीडियो देखने के लिए मेरे इस चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं और लाइक शेयर भी कर सकते हैं। देखो कैसे फिल्म बन गया और इसको गेमिंग को हम अच्छे से खेलेंगे।